बिहार के एक छोटे से गांव रसूलपुर में जीवन बहुत साधारण था। खेतों की हरियाली, तालाब का किनारा, शाम को बैलों की घंटियों की टन-टन और औरतों के गीत, यही गांव की रौनक थी। गांव के ही किसान परिवार में पैदा हुआ अमर पढ़ाई लिखाई में अच्छा था, लेकिन शहर जाकर नौकरी करने के बजाय उसे गांव की मिट्टी और खेतों से ही लगाव था। लंबा सा कद, गेहुआ रंग और आंखों में गजब की चमक। गांव की लड़कियां उसकी झलक पाने के लिए कभी कुएं पर तो कभी चौपाल तक चली आती। लेकिन अमर के दिल में जगह सिर्फ एक के लिए थी, सुहानी। सुहानी उसी गांव की लड़की थी। दूध जैसी गोरी, बड़ी बड़ी आंखें और धीमे बोलने की आदत। उसका घर अमर के घर से थोड़ी ही दूरी पर था। अक्सर दोनों की मुलाकात खेतों के रास्ते या तालाब के किनारे हो जाती। एक दिन अमर बैलों को नहलाने तालाब पर गया तो देखा सुहानी अपनी सहेलियों के साथ पानी भर रही थी। उसकी भीगी चुनरी शरीर से चिपकी हुई थी। अमर की सांसें थम सी गईं। कहां देख रहे हो अमर भैया? उसकी सहेली ने चुटकी ली। अमर शर्मा गया, पर उसकी नजरें बार बार सुहानी पर ही ठहर रही थीं। सुहानी भी मुस्कुराकर उसकी ओर देख लेती। उस दिन के बाद से दोनों की नजरों का खेल और गहरा हो गया। गांव में इज्जत का बड़ा ध्यान रखा जाता था। खुलेआम प्रेम दिखाना नामुमकिन था। इसलिए अमर और सुहानी अक्सर रात को खेतों में या तालाब किनारे पीपल के पेड़ के नीचे चुपचाप मिलते। एक रात अमर ने साहस जुटाकर कहा, सुहानी, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूं। सुहानी ने पलकें झुका ली। कहिए। अमर ने उसका हाथ पकड़ लिया। मैं तुम्हें अपनी पत्नी बनाना चाहता हूं। सुहानी का चेहरा लाल हो गया। अगर घर वालों ने मना कर दिया तो मैं सबके सामने कह दूंगा कि तुम ही मेरी हो, दुनिया चाहे जो कहे। सुहानी के दिल की धड़कन तेज हो गई। उस रात पहली बार अमर ने उसके गाल पर होंठ रख दिए। सुहानी कांप उठी, लेकिन पलकों को बंद करके उस एहसास में खो गई। दिन बीतते गए। अब दोनों का मिलना और भी गहरा होने लगा। खेतों के बीच बने पगडंडी रास्ते पर चलते हुए जब सुहानी की ओढ़नी उसके कंधे से खिसक जाती तो अमर के दिल में तूफान सा उठता। एक शाम बारिश के बाद की नमी भरी हवा में दोनों खेत की मेड़ पर बैठे थे। अमर ने धीरे से उसके बालों में हाथ फिराया। तुम्हें पता है, तुम्हारे बालों में मिट्टी की खुशबू भी फूलों जैसी लगती है। सुहानी मुस्कुरा उठी। उसने पहली बार अमर के कंधे पर सिर रख दिया। अमर की उंगलियां उसके हाथों से होते हुए उसकी कमर तक पहुंच गईं। सुहानी हल्के से सिहर उठी। अमर, कोई देख लेगा। यहां सिर्फ खेत हैं और हमारी सांसें। उस रात दोनों पहली बार एक दूसरे के जिस्म के पास पहुंचे। अमर ने उसकी हथेलियों को चूमा, गले को अपने होंठों से छुआ। सुहानी की सांसें भारी हो रही थीं। उसने खुद को अमर की बाहों में ढक लिया। गांव में चर्चाएं होने लगीं कि अमर और सुहानी अक्सर साथ देखे जाते हैं। कुछ लोग पीछे से ताने कसते, अरे ये तो बड़े दिन से तालाब पर दिखते हैं। सुहानी डर गई। अमर, अगर घर वालों ने हमें अलग कर दिया तो? अमर ने दृढ़ स्वर में कहा, मैं किसी भी हाल में तुम्हें खोना नहीं चाहता, चाहे मुझे पंचायत से लड़ना पड़े। उसकी आंखों में सच्चाई थी। सुहानी ने उसी क्षण अपने पूरे मन से उसे अपना मान लिया। श्रावण की रात थी। आसमान में पूरा चांद चमक रहा था। तालाब किनारे हवा में महक थी। सुहानी धीरे धीरे आई, हाथों में दीपक लिए। अमर पहले से उसका इंतजार कर रहा था। आज की रात खास है सुहानी। क्यों? क्योंकि आज से तुम सिर्फ मेरी हो। उसने सुहानी को अपनी बाहों में कस लिया। चांदनी उसकी देह पर गिर रही थी। सुहानी का गाल अमर के सीने से सट गया। अमर ने धीरे से उसकी ओढ़नी हटाई। उसकी धड़कनें तेज थीं। सुहानी ने आंखें बंद कर दी। उस रात दोनों एक हो गए, प्रेम और देह के उस मिलन में जहां शब्दों की जरूरत नहीं रही। सुबह होते ही गांव में चर्चा तेज हो गई, लेकिन अमर ने सबके सामने सुहानी का हाथ पकड़कर कह दिया, यह मेरी पत्नी बनेगी, मैं इसे छोड़ नहीं सकता। गांव वाले पहले नाराज हुए, पर अमर की जिद और सुहानी की आंखों की मासूमियत देखकर आखिरकार सब मान गए। कुछ ही महीनों में दोनों की शादी हो गई। शादी के बाद जब सुहानी पहली बार अमर के घर आई तो उसकी आंखों में वही चमक थी। अब उनके प्यार पर कोई रोक नहीं थी। रातों में अमर और सुहानी की बातें देर तक चलती। कभी खिड़की से आती चांदनी में दोनों एक दूसरे को निहारते, कभी एक दूसरे के होंठों पर अपने होंठ रख देते। सुहानी का कहना था, अमर, तुम्हारे बिना मेरा जीवन अधूरा है। अमर मुस्कुराता, तुम ही तो मेरी सांस हो सुहानी। खेतों की मेड़, तालाब की लहरें, गांव की चांदनी,
सब उनके प्रेम के गवाह बने। यह गांव की प्रेम कहानी सिर्फ इश्क की नहीं, बल्कि उस देह और मन के मिलन की थी जिसमें कोई बनावटीपन नहीं था, सिर्फ सच्चा अपनापन और चिरस्थायी मोहब्बत।